अगर आज मुझे इस जादुई अंडे में कुछ खाने के लिए नहीं मिला तो मेरा छोटा बेटा भूख के मारे मर जाएगा। तो चलो इस अंडे को तोड़कर देखता हूँ इसमें मुझे कुछ खाने के लिए मिलता है या नहीं। अरे दोस्तों, इसमें तो कुछ भी खाने के लिए नहीं मिला। अब इस दूसरे पिंक अंडे को तोड़कर देखता हूँ, लेकिन उससे पहले रुक जा बेटा, मैं तुझे मैजिक करना सिखाती हूँ। सबसे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना है। उसके बाद शेयर वाले ऑप्शन को दबाना है। अरे नहीं दोस्तों, ये क्या, आज तो इस अंडे में भी कुछ खाने के लिए नहीं मिला।